अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद करता हूँ सब दोस्त यहाँ पर भी होंगे, खुश होंगे और ज़बरदस्त होंगे। दोस्तों, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। ये जस्ट वीडियो बनाई है कि आप लोग किचन गार्डन्स को सपोर्ट कर रहे हैं और आप लोग ने सब्सक्राइब किया। जितने भी मेरे दोस्त हैं सब्सक्राइब करने वाले और लाइक करने वाले, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, आबाद रखे। अपना ख्याल कीजिएगा, दुआ में याद रखिएगा। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते जाएँ।